हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है डॉक्टर अरुण शर्मा। आजकल मेरे पास खांसी के बहुत ज़्यादा पेशेंट्स आ रहे हैं और उनमें से ज़्यादातर वो लोग हैं जिनकी कफ सिरप्स, एंटीबायोटिक और एलोपैथिक मेडिसिन लेने के बाद भी उनकी खांसी ठीक नहीं हो रही। हर एक इंसान का बॉडी का इम्यून सिस्टम अलग होता है और हर इंसान की तासीर वात पित्त कफ के हिसाब से अलग होती है। हर एक इंसान को हर मेडिसिन सूट करे ये ज़रूरी नहीं है। तो सबसे पहले तो जिनको खांसी ठीक नहीं हो रही है या बहुत ज़्यादा खांसी है, तो सबसे पहले तो वो गर्म पानी का सेवन शुरू करें। दिन में कम से कम 10 से 12 गिलास गर्म पानी का सेवन करें। साथ ही गर्म पानी पीने के अलावा आधा गिलास गर्म पानी लें। गर्म पानी के अंदर थोड़ा सा अदरक का रस, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा शहद और काली मिर्च को अच्छी तरह घोल लें। घोलने के बाद थोड़ा थोड़ा दिन में 3 से 4 दफ़ा इसका सेवन करें 5-5 घंटे के ऊपर। इससे कफ पतला हो जाएगा, उसको निकलने में काफ़ी आसानी होगी। इसके अलावा आधा गिलास गर्म पानी लें। आधा गिलास गर्म पानी के अंदर हिमालय का एक सिरप आता है कफलेट EX और ब्रिसोल, दोनों को 2-2 चम्मच पानी में डाल के सुबह और शाम इसका सेवन करें। चाय की तरह इसको पीना है, इससे खांसी में बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। और थोड़ा सा कहीं भी आपके आसपास आयुर्वेद की दुकान हो जहाँ, या फिर पतंजलि योग पीठ का बाबा रामदेव की जहाँ पे मेडिसिन अवेलेबल हो, वहाँ पे जाके आपने सीतोपलादी चूर्ण 25 ग्राम ले लें और त्रिकुटु चूर्ण 10 ग्राम ले लें, अबरक भस्म 5 ग्राम ले लें, प्रवाल पिष्टी 10 ग्राम ले लें और शिवसारी रस 20 ग्राम ले लें। इन सबको मिला के एक डिब्बी में डाल लें और 2 चुटकी के हिसाब से शहद में मिला के इसको आप चाटें। अगर शहद में नहीं डालना तो वैसे भी मुंह में डाल के आप सीधा इसका सेवन कर सकते हैं। ऊपर से गर्म पानी पी लेना। सुबह दोपहर शाम 6-6 घंटे पे इसका सेवन करना। खांसी के अंदर बहुत राहत मिलेगी और आपके जो लंग्स हैं, फेफड़े हैं, वो साफ़ हो जाएंगे। ईश्वर ने हमारे जो लंग्स बनाए हैं वो ऑक्सीजन लेने के लिए बनाए हैं, लेकिन जब उनमें किसी तरह की कंजेशन होती है, कफ रिटेन होता है, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। जब तक फेफड़ों से कफ नहीं निकलता तब तक खांस के हमारा बुरा हाल हो जाता है। और इसके अलावा लक्ष्मी विलास रस 40 ग्राम एक शीशी आएगी छोटी सी, और संजीवनी वटी वो भी 40 ग्राम एक शीशी आएगी। दोनों में से एक एक गोली सुबह दोपहर शाम गर्म पानी से इसका सेवन करें। इससे खांसी में बहुत राहत मिलेगी। मैंने देखा है 10 में से 8 लोगों को इस कॉम्बिनेशन से बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। लेकिन फिर भी किसी को, अगर कोई भी जो 2% लोग हैं, अगर उनको इस फॉर्मूले से आराम नहीं मिले तो फिर वो मेरे को मैसेज के थ्रू बता सकते हैं। तो अगर या क्रॉनिक कफ है या वो ठीक नहीं हो पा रहे हैं, तो इसी कॉम्बिनेशन को थोड़ा सा हम चेंज कर देते हैं जिनकी खांसी फिर भी ठीक नहीं हो पा रही है। लेकिन आप यकीन मानिए 10 में से 8 लोगों को इससे बहुत राहत मिलती है। लेकिन थोड़ा सा इसका सेवन जो है 20 से 30 दिन या 40 दिन करना पड़ता है। लेकिन जिनकी शरीर की कफ प्रवृत्ति है और टेंडेंसी उनकी कफ की है, तो वो जो मैंने चीज़ें पहले बताई थी, दही, लस्सी, चावल, चटनी, चार, कड़ी, केला, माँ की दाल, ठंडी खट्टी चीज़ों का सेवन ना करें। चने और गुड़ अपने इसको भोजन में शामिल करें। चने की दाल, कुल्थी की दाल, लौकी, टिंडा, तोरी, घिया इसका सेवन करें। और लहसुन अदरक का प्याज का सेवन ज़्यादा किया करें और शरीर को गर्म रखने की कोशिश किया करें। इससे आपकी खांसी में बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। लेकिन फिर भी अगर आपको आराम नहीं मिलता तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं थोड़ा सा इस कॉम्बिनेशन को चेंज कर सकता हूँ। अगले वीडियो में मैं आपको, किसी को अगर अस्थमा है, साइनस की शिकायत है, उसके लिए आपको बताऊँगा। आप ये प्लीज़ करिए और आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। थैंक यू।